सो हे गाइज, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। तो दोस्तों स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। और ड्यूटी के टाइम से जैसे ही मैं साइड पे पहुंचा तो देखा कि कितने प्यारे कुत्ते के बच्चे थे, जिसका वीडियो बनाना तो बनता ही था। तो थोड़ा वीडियो इनका देख सकते हैं, डर रहे थे बेचारे, लेकिन थोड़ा इनका वीडियो बनाया। और इसके बाद हमने मशीन स्टार्ट किया और निकल गए काम करने के लिए। कीचड़ क्लीन करना था, सर बोले कि इधर आ जाओ, काम है। तो मैं मशीन लेकर के निकल गया। और कीचड़ क्लीन करने से पहले एक देख सकते हैं होम पाइप जो कि बैंड था, तो उसको सीधा करना था और मैं सीधा कर रहा हूँ। और हमारे बपकट वाले भैया जो है उसमें डस्ट और गिट्टी डालेंगे। तो गाइस ये काम तो हमने ख़त्म कर दिया और बारी आ गई है कीचड़ क्लीन करने की। तो चलिए कीचड़ क्लीन करते हैं और क्लीन करने के बाद फिर आपसे मिलते हैं। दोस्तों कीचड़ निकालने का काम अभी पूरा ही नहीं हुआ था और इतने में सर बोल रहे हैं कि अभी थोड़ा इसको रहने दीजिए, बाद में करेंगे। जो निकाल दिए से हो गया, तो बाकी इधर से बीच में से निकाल के पूरा क्लीन कर दीजिए, ब्लेड मार दीजिए। तो काम को हम स्टार्ट कर दिए, आप देख सकते हैं। दोस्तों बकेट से जितना हो सका उतना माल को निकाल चुके हैं। और निकालने के बाद देख सकते हैं किस तरीक़ा से हम ब्लेड मारना स्टार्ट कर दिए। और ब्लेड मारने पे जो क्लीन होता है वो बहुत अच्छा लगता है। तो आइए काम करते हैं और ये काम करने के बाद फिर तुरंत मिलते हैं। वो क्या है कि बीच बीच में सरिया होने के कारण ब्लेड को अच्छा से नहीं मारा जा रहा है, अच्छा से क्लीन नहीं हो रहा है। तब बकेट का भी इस्तेमाल करना पड़ रहा है, कभी बकेट कभी ब्लेड मारना पड़ रहा है। तो आइए अच्छा से देख देख करके इसको क्लीन करते हैं बढ़िया से। तो गाइस बीच बीच में सीट्स भी मिला जो कि कंक्रीट से दबा हुआ था। तो उसको निकालने के बाद हमारा काम लगभग कंप्लीट होने वाला था। देख सकते हैं पूरा एरिया क्लीन कर दिया हमने। और क्लीन करने के बाद कुछ इस तरह से दिख रहा है। गाइस ड्यूटी कंप्लीट होने के बाद मैं गया था स्टोर में डीजल लेने के लिए। और वहाँ पे विश्वकर्मा पूजा की विसर्जन की तैयारी चल रही थी। खूब एंजॉय कर रहे थे लोग, खूब डांस कर रहे थे। और उसी में देख सकते हैं डांसर भी बने थे हमारे भाई, जो कि बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत अच्छा भी दिख रहे थे। और हमारे सर जितने भी सीनियर सर लोग थे उन लोगों को खींच खींच करके नचाया जा रहा है। तो आइए हम लोग भी एंजॉय करते हैं, आप लोग भी मजे लीजिए। और यहाँ पे देखिए हमारे पीएम सर को भी नचाया जा रहा है। खूब मज़े ले रहे हैं लोग, एंजॉय कर रहे हैं, सर को नचा रहे हैं। दोस्तों डांस वीडियो हमने लगभग 2 मिनट बनाया है, जो कि एंजॉय लायक है, मस्त एकदम देखने लायक है। तो आप लोग देखिए और देखने के बाद विसर्जन का भी आपको दिखा रहे हैं आगे वीडियो में। कुछ देर एंजॉय करने के बाद सर लोग चले गए थे, तो हम भी सोचे कि क्यों ना स्टेज पे चढ़ करके थोड़ा उनके साथ वीडियो बनाया जाए। तो हम भी देख सकते हैं चढ़ गए हैं स्टेज पे, और बगल में देख सकते हैं वो भी है, और थोड़ा वीडियो बना लेते हैं उनका।
दोस्तों ऐसा लग ही नहीं रहा था कि जैसे कि बाहर में काम कर रहे हो, लग रहा था एकदम गांव में जैसे प्रोग्राम हो रहा है वैसा मस्त एकदम नाच रहे हैं लोग, एकदम गांव का माहौल क्रिएट हो रहा है। और थोड़ी देर वीडियो बनाने के बाद फिर मैं चला गया था रूम में, क्योंकि उन लोग विसर्जन मूर्ति निकालने में टाइम लगेगा। तो चलिए रूम पर से आते हैं और फिर दिखाते हैं आप लोग को विसर्जन का वीडियो। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मूर्ति लेकर के विसर्जन के लिए जा रहे हैं लोग, और कुछ ही टाइम रुकेंगे क्योंकि 9 साढ़े 9 बजने वाले हैं, जाने में रात हो जाएगी। फिर अगले साल विश्वकर्मा बाबा का इंतजार करेंगे, इसी तरह से धूमधाम से लोग मनाएंगे और हम लोग भी शामिल होंगे। तो दोस्तों इस तरह से रहा हमारा विश्वकर्मा पूजा। तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं कल अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय, गुड नाइट।